हेलो दोस्तों, आ चुका हूँ एक नई वीडियो के साथ। तो वीडियो को स्किप नहीं कीजिए और वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए। चलिए दोस्तों, आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो आज हम जिस मेडिसिन का रिव्यू करेंगे वो है ग्रिलिंटस सिरप के बारे में। दोस्तों, यह सिरप लेबोरेटरीज ग्रिफिन प्राइवेट लिमिटेड कंपनी बनाती है। चलिए दोस्तों, जानते हैं इसका कंपोजिशन। तो दोस्तों, इसका कंपोजिशन है डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन हाइड्रोब्रोमाइड क्लोरोफिनामाइन मिलिएट गुआफेंसिन और अमोनियम क्लोराइड सिरप। इसका उपयोग सूखी खांसी, सर्दी, जुखाम में इसका उपयोग किया जाता है। 100 ml की पैकिंग में आती है जिसका कीमत 114 रुपया 99 पैसा है। चलिए दोस्तों, जानते हैं इसका डोज। तो दोस्तों, इसका डोज सामान्यतः एडल्ट के लिए 10 ml दिन में आप 3 बार दे सकते हैं, सुबह, दोपहर और रात में। और यह सिरप आपको किसी भी मेडिकल शॉप पर बहुत ही आसानी से मिल जाएगी। चलिए दोस्तों, जानते हैं इस सिरप का कुछ साइड इफ़ेक्ट। तो दोस्तों, इस सिरप को अगर सेवन करने से आपको नोजिया, वोमिटिंग, हेडेक दिखे तो आप अपने नज़दीकी डॉक्टर का परामर्श अवश्य लें। यह दवा आप डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के अनुसार ही लेना चाहिए। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें।